डेरिफालिनिटाड टैबलेट का इस्तेमाल अस्थमा और क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज के इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। ये घबराहट के इलाज के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। डेरिफालिनिटाड में इटोफालिन और थियोफालिन नामक ड्रग होते हैं। इटोफालिन फेफड़ों में पेशियों को शीतल करता है ताकि सांस लेने वाला हिस्सा खुल जाए, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है। थियोफाइलिन जेनिथिन नामक दवाओं की एक ग्रुप से संबंध रखता है। ये मांसपेशियों को शीतल करके सांस लेने में सुधार करने के लिए और वायु मार्ग को खोलकर और जलन पैदा करने वाली चीज़ों पर फेफड़ों की प्रतिक्रिया को कम करके वायु मार्ग पर काम करता है।